भाई ऑटो वाले से पंगा कोई नहीं लेता है। लिटरली इस ऑटो वाले ने तो हद ही कर दी भाई, इस ऑटो वाले ने हद ही कर दी। ये देखते हैं कितना खतरनाक है ये। रेसिंग कार है। वाह भाई, इतना जल्दी चेंज कर दिया था यार। ये देखो तो भाई, ये ऐसे ही चेंज करेगा क्या? यार वो भाई चलती गाड़ी से टायर चेंज कर रहे हैं ये देखो।